हेलो गाइस, चलिए हम लोग आज बनाते हैं चने की दाल का भरता, जो बहुत अच्छा बनता है, बहुत जल्दी बनता है। चने की दाल ली मैंने आधा किलो, उसमें 2 प्याज काट करके डाली है। फिर उसमें नमक डालना है आधा चम्मच, फिर हल्दी, धनिया पिसा हुआ दोनों है, और खड़ा भी डाल सकते हैं। फिर उसमें डालना है खड़ी मिर्चें 3-4, फिर 1-1 चम्मच डालना है अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर अदरक लहसुन आपके पास पिसा नहीं है तो खड़ा भी डाल सकते हैं। और मैंने डाला है थोड़ा सा ज़ीरा। फिर उसके बाद सीटी लगा के दाल को गला लेना है। 4-5 सीटी आएगी, पानी ज़रा सा डालना है। फिर उसके बाद दाल गलने के बाद उसको मिक्सर में पीस लेना है। पीसने के बाद ये देखिए मेरी मिक्सर में दाल पीस गई है बराबर। फिर हमने है प्याज ली एक छोटी, फिर तेल में डाल के प्याज पका दी। फिर उसके बाद फिर हमने वही बैगन वो आलू